कुछ भाई आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Ryzen 5600G का पीसी बिल्ड। तो इसमें हम लोग ने अभी क्या क्या कंपोनेंट्स यूज़ किया? तो बेसिकली ये पीसी बना है, एपीयू बिल्ड है। तो फिर से आपने यूज़ किया इसके अंदर 5600G की AMD की तरफ से आता है, जो कि 6 कोर 12 थ्रेड की तरफ से आता है। और इसके अंदर ऑनबोर्ड आपको ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाती है। 5600G और 5700G दो प्रोसेसर आते हैं AMD में एपीयू वाले, तो हाई एंड टॉप वाले। तो आप दोनों में से कोई भी ले सकते हो। तो प्राइस पड़ता है आपको अराउंड 26,000 देखने को मिल जाता है। ओके, तो मदरबोर्ड की तरफ आते हैं। तो मदरबोर्ड ने हम यूज़ किया है आसूस की तरफ से आसूस टफ B550M+5 है, जो कि आता है माइक्रो एटी के साथ। और इसके अंदर पे 2 NVMe के स्लॉट्स है और इसमें वाईफाई ब्लूटूथ दोनों ही एनेबल्ड है। तो आप जैसा आपको ऐसा यूज़ है वैसा आप मदरबोर्ड ले सकते हो। तो जैसा इनका यूज़ था नॉर्मल, इनका फुल एटेक्स तो नहीं था, ऐसा नॉर्मल इन्होंने लिया है। तो बेसिकली आपको 5600 सीरीज़ का जो भी प्रोसेसर आपको इसके अंदर लग जाएगा। और प्राइस पड़ता है आपको देखने का अराउंड 50,000 रुपीज़ होंगे। तो रैम की तरफ आता है, रैम हमने यूज़ किया है हाइपरएक्स की तरफ से आने वाला हाइपरएक्स फ्यूरी, जो कि आता है 8GB 3200 फ्रीक्वेंसी के साथ, जो कि एड्रेसेबल 8GB के साथ है, जो कि आपका मदरबोर्ड के साथ सिंक हो जाएगा। ये प्राइस पड़ता है आपको अराउंड 3,400 रुपीज़ होंगे। ओके, तो SSG की तरफ आता है। तो हमने SSG यूज़ किया सैमसंग की तरफ से आने वाला सैमसंग 970 EVO प्लस, जो कि आता है Gen 3 के साथ आता है। और इसका स्पीड मिलता है आपको अराउंड 3000 MB/s वाला। तो इसका प्राइस पड़ता है आपको 7,200 रुपीज़ ओनली। तो कैबिनेट को थोड़ा और मस्का लगाने वाला चीज़ आपने डाला है कोलोमाशा की तरफ से आने वाला कोलोमाशा ML120 के तीन ARGB फैन है, जो कि आता है हेलो करके आता है। इसका 2 वैरायटी आता है, एक ब्लैक भी आता है, व्हाइट भी आता है। डिपेंड्स अपॉन यू कि आपको कैसा लेना चाहिए। और ये एड्रेसेबल है, जो कि आपके मदरबोर्ड के साथ सिंक हो जाएगी कि आपको कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करोगे मदरबोर्ड वाला। तो मतलब आसूस में कहता रहता है, आसूस का ऑरा सिंक रहता है, MSI का मिस्टिक रहता है, गीगाबाइट का ऑरा सिंक रहता है। तो जैसा जैसा सॉफ्टवेयर रहता है वैसे को सूटेबल रहता है। ओके, सही प्राइस पड़ता है आपको 3,400 रुपीज़। तो एयर कूलर में हमने यूज़ किया और नोक्टा की तरफ से आने वाला 140 के 2 mm के 140 के 2 फैन देखने को मिल जाता है, जो कि एयर कूलर में सबसे बेस्ट कूलिंग माना जाता है। तो आपका इसके अंदर कैसे फीचर्स है कि इसके अंदर आपको 6 हीट पाइप देखने को मिल जाते हैं। बाकी जो कोलोमाशा वगैरह आते हैं उससे थोड़ा बेटर वाला है, क्योंकि नोक्टा जो जैसी चीज़ है ना वर्ल्ड में टॉप कूलिंग में आती है इन टर्म्स ऑफ एयर कूलर। तो प्राइस पड़ता है आपको 8,700 रुपीज़ ओनली। SMP की तरफ आते तो हमने SMP से और सब की तरफ से आने वाला है CV750, जो कि 80+ ब्रॉन्ज आता है। तो इसका प्राइस पड़ता है आपको 5400 ओनली। तो कैबिनेट की तरफ आते तो कैबिनेट में यूज़ किया फैक्टर डिफाइन की तरफ से आना मैश प्लस वाइट करके। तो इसके अंदर 120 के 2 mm के फैन देखने को मिल जाता है। ऊपर आपको 240 mm के 2 फैन देखने को मिल जाएंगे, जो कि लगा सकते हो एडिशनल। और आगे 360 mm के रेडिएटर भी लगा सकते हो। तो इसमें हमने यूज़ किया है नोक्टा की तरफ से आने वाला NSD15, जो कि एयर कूलर ग्राफिक कार्ड हम बाद में लगेगा क्योंकि APU बिल्ड है। तो सूरज भाई टोटल बिल्ड का क्या प्राइस गया हमें? टोटल बिल अपने हो गया अराउंड 69,000 राउंड फिगर, जो कि 1 रुपये ज़्यादा नहीं, 1 रुपये कम नहीं। ओवर राउंड फिगर में अपने को क्रॉस मतलब सुटेबल हो गया पूरा, मीन्स पूरा पीसी 16,000 में बिल्ड हो गया विद इंस्टॉलेशन एवरीथिंग। ओके, तो कैसे ये था पूरा वीडियो। आई होप कोई वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड ऑल विशेस ऑन टू गाइस, बाय बाय।